राकेश, एक चाहिए मुझे लेवल 3 का हेलमेट, 15-16 कार 98 और 3-4 AWM और 20-25 विनर चिकन डिनर चाहिए मुझे अभी। AWM मांग लिया? तेरे बाप ने भी देखा है AWM का कपड़े? साले तेरे बाप भी कभी टॉप 10 में गया? साले तुम्हारा पूरा खानदान दाल रोटी खा खा के मर गया, तुझे चिकन डिनर चाहिए?